आखिर कुत्ते रात में ही क्यों रोते हैं, आगे पूरी जानकारी देंगे। तो अगर आप चाहते हैं ऐसी ही वीडियो मिले आपको लगातार, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एक बार। देखिए, ज्यादातर कुत्ते रात में ही रोते हैं। अगर हम इसके साइंटिफिक रीजन की बात करें तो वैज्ञानिकों के मुताबिक कुत्ते आपस में कम्युनिकेशन करते हैं और इसलिए ही वो रात में रोते हैं या चिल्लाते हैं, या जब कभी उसे रात में भूख लगता है या अगर उसे कोई शारीरिक कष्ट होता है तो कुत्ते इस कारण भी रात में रोते हैं। लेकिन अगर हम धर्म शास्त्रों की बात करें तो कुत्ते को दिन के मुकाबले रात के समय नेगेटिव एनर्जी का ज्यादा आभास होता है, यानी कुत्ते को रात के समय आत्मा भी दिखाई दे सकता है और इसी कारण वह डर से रोने लगता है। लेकिन इसके पीछे का असल सच्चाई किसी को नहीं पता है। अगर आपको इसका आंसर पता हो तो कमेंट में जरूर बताएं।